आज हम बनाने जा रहे हैं चाउमीन। चाउमीन बच्चों को बहुत पसंद आती है और इसके लिए कोई सीज़न नहीं होता, जब चाहो तब से चाउमीन बनाओ और खाओ। तो आइए फ्रेंड्स, हम बनाना शुरू करते हैं चाउमीन। चाउमीन बनाने के लिए मैंने लिए एक कढ़ाई और इसमें मैंने 3 से 4 गिलास पानी डाला है। जब पानी उबलने लगे तो मैंने इसमें आधा चम्मच नमक और 2 चम्मच इसमें मैंने तेल डाल दिया है। तो तेल और नमक से ना तो ये चिपकेंगे और नूडल्स में नमक भी हो जाएगा। तो नूडल्स बनाने के लिए पानी को एकदम उबलना चाहिए। उबलते हुए पानी में नूडल्स डालिए। मैंने नूडल्स को तोड़ के और इसमें डाल दिया है। इस तरह से डाल देना है और इसे बीच बीच में 1 से 2 बार चला लेना है। देखिए फ्रेंड्स, नूडल्स उबल चुके हैं और मैं इन्हें चेक कर रही हूँ और ये मुझे परफेक्ट लगे तो अब मैं इन्हें छान लूँगी। तो मैंने एक छलनी ली है और उसमें मैं इन्हें छानूँगी। देखो, और ये अब मैंने इन्हें एक छलनी में छान लिया है। छानने के बाद मैंने इसमें ठंडा पानी डाल दिया है ताकि नूडल्स में जो भी एक्स्ट्रा स्टार्च था वो निकल जाएगा। और अब मैंने दूसरी कढ़ाई में 3 से 4 चम्मच तेल डाला है और इसमें मैंने डाला है चॉप्ड जिंजर गार्लिक। और गैस की फ्लेम हाई ही रखनी है, इन्हें फटाफट पकाना है। और इसमें गाजर डाल दी है और गाजरों को भी थोड़ी सी देर चला लीजिए। और मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्ची भी डाली है और बारीक कटे हुए प्याज और इन्हें भी, और रेड कैप्सिकम, और इन्हें इस तरह से फ्राई कर लीजिए। इन्हें पकाना नहीं है, ना ही गलाना है, बस थोड़ी सी देर तेल में फ्राई करना है। इस तरह से फ्राई करने के बाद मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिए, वैसे मैंने अपने टेस्ट के अनुसार डाल लिया है। और आधा चम्मच ही मैंने डाली है काली मिर्च पाउडर। और नूडल्स में ब्लैक पेपर का टेस्ट और भी अच्छा आता है। इस तरह से इसे चला लीजिए। मैंने भी इन्हें चला लिया है और अब मैं डालने जा रही हूँ इसमें 3 से 4 चम्मच मैंने विनेगर डाला है। और इसके साथ ही मैंने इसमें डाला है टोमेटो सॉस। टोमेटो सॉस की भी मैंने 3 चम्मच डाली है, आप कम या ज़्यादा देख लीजिए। इस तरह से चला लीजिए और ये इसमें मिक्स हो जाएगा। और अब मैंने डाला है डार्क सोया सॉस। डार्क सोया सॉस को भी डालने के बाद चला लीजिए और इसे थोड़ा सा पक जाने दीजिए। देखिए इसमें बबल्स आ रहे हैं। और अब मैंने इसमें बारीक कटी हुई पत्ता गोभी डाल दी है। पत्ता गोभी को कसना नहीं है, सिर्फ बारीक काटना है और इसे भी ज़्यादा देर नहीं पकाना, 2 से 4 मिनट बस ये सारे मसाले इसमें मिक्स हो जाए। इस तरह से इसे मिक्स कर लेना है। और अब मैंने डाल लिया लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर डाल के भी चला लेना है। यानी जो भी चीज़ आप डालो उसे तुरंत इसमें मसाले में वापस मिक्स कर लीजिए, यानी सब्जियों में डाल मिक्स कर लीजिए। इस तरह से मिक्स कर लेना है और इन्हें हल्का सा पका लेना है। और अब इसमें मैं डालने जा रही हूँ नूडल्स। देखिए नूडल्स को इस तरह से पकाओगे तो एकदम खुली खुली रहेगी, ये चिपकी हुई नहीं है और ये एकदम परफेक्ट नूडल्स बनकर तैयार हो गए हैं। और गर्मा गर्म चाउमीन बनकर तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप चाउमीन बनाइए। चाउमीन बनकर तैयार हो चुकी है और इस तरह से 2 चम्मच की सहायता से आप इसे एक बार इस तरह से मैश कर लीजिए। और अब मैं इसे एक प्लेट में सर्व करने जा रही हूँ और मैंने इसे सर्व कर दिया। देखिए एकदम टेस्टी चाउमीन बनकर तैयार हो चुकी है। गर्मा गर्म टेस्टी चाउमीन बनाइए, खाइए। थैंक्स। इस तरह से बनाइए गर्मा गर्म चाउमीन और बच्चों के साथ साथ आप भी चाउमीन के टेस्ट का मज़ा लीजिए। देखो, और ये बनकर तैयार हो चुकी है। उम्मीद है आपको मेरा बनाया हुआ वीडियो पसंद आया होगा। तो आप मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो की बाकी जानकारी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हो और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि चाउमीन की रेसिपी कैसी लगी।